बार बार सर्दी जुकाम होना, गले में खराश होके बार बार खांसी होना, साथ ही बार बार नाक बहना, आंखों से पानी बहना, बहुत ज़्यादा छींक होना। अगर ऐसा बार बार होता है, साल में काफ़ी बार होता है और आप इससे बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, तो आप आईजीई नाम का ब्लड टेस्ट कराइए। ये बताता है कि आपके शरीर में एलर्जिक टेंडेंसी है कि नहीं, और अगर वो बढ़ा हुआ है काफ़ी ज़्यादा, तो आप एक एलर्जिक स्पेशलिस्ट को दिखाइए और आप ठीक हो जाएँगे। धन्यवाद।